तो भाई ये है वाटरफॉल और यहाँ पे अभी देखे फोटोग्राफी हो रही है फुल इंजॉयमेंट हो रहा है माशाल्लाह बहुत मज़ा आ रहा है भाई बहुत इंजॉयमेंट हो रहा है पानी भी जो है ना अच्छा भाव है ठंडा पानी है बहुत ठंडा पानी है लेकिन बहुत इंजॉय कर रहे हैं भाई यहाँ पे आप देखें हमारे भी लड़के लगे हुए हैं ख़वान हज़रा इस टाइम हम जो है पी अनासी से नीचे आ चुके हैं और वहाँ पे रात में बहुत ज़्यादा सर्दी थी बहुत ज़्यादा ठंड थी जिसकी वजह से हमने फ़ैसला करा कि हम नीचे आ जाते हैं थोड़ी सी हाइट कम हो गई है तो अभी जो यहाँ के व्यूज़ हैं वो मैं आपको लाजमी दिखाता हूँ आप भी देखें इंजॉय करें हम तो कर ही रहे हैं अल्लाह का शुक्र है लेकिन आप वीडियो देख के इन्जॉय करें यहाँ पे आए बहुत बेहतरीन जगह है माशाल्लाह वीआईपी जगह है ठीक है तो आप ये व्यूज चेक करें सुबहानल्लाबहान अल्लाह अल्ला के कमेंट्स लाजमी करें भाई अल्लाह पाक ने इतनी खूबसूरत जगह बनाई है तो सुबहान अल्लाह के कमेंट्स लाजमी करिएगा इस टाइम हम जो है मौजूद हैं। पीर चनासी पे और पीर चनासी जो है इससे थोड़ी सी और हाइट पे है और लेकिन हम जो है रात में नीचे आ गए थे बहुत ज़्यादा ठंड हो गई थी जिसकी वजह से हमने फ़ैसला करा कि भाई अब नीचे जाना चाहिए क्योंकि वहाँ इतना कोई ख़ास रिहायश का इंतज़ाम है नहीं अगर वहाँ रिहायश का इंतजाम होता फिर मसला नहीं था इशू नहीं था फिर हम लोग वहाँ पर रिहाइश कर सकते थे लेकिन क्या वहाँ इतना रिहाश का इंतजाम है नहीं जिसकी वजह से हमने बोला चलो यार अब नीचे चलते हैं रात में खाना वगैरह हमने खुद यहीं पर बनाया था और खाने में चावल बनाए थे अब बस यही सेटिंग है सब तैयारी कर रहे हैं ना लड़के इनशाला उसके बाद हम यहाँ से रवानगी करेंगे मुजफ्फराबाद वहाँ जाएंगे इनशाला नाश्ता वगैरह करेंगे उसके बाद फिर हम नीलम वैली की तरफ अपना सफ़र शुरू कर देंगे इनशाला तो आप लोग से दुआओं की दरखास्त बाकी आप और व्यूज़ देखें ये एक साइड के व्यूज़ में आपको दिखा रहा हूँ और मज़ीद दूसरी साइड की व्यूज़ में आपको दिखाता हूँ माशाला ये कि देख के ना इंसान का दिल ऐसा हो जाता है कि बस कोई अल्फाज नहीं है कुदरत आप चेक करेंगे पहाड़ों के ऊपर इतने लम्बे लम्बे दरख्त हैं ये आपको नज़र आ रहे होंगे नीचे सारे ये रहे और सारे जितने भी पहाड़ हैं सब के ऊपर बहुत लम्बे लम्बे दरख्त हैं ठीक है भाई तो ये है पीर चनासी का एरिया ये हमारा सेटअप है भाई सारे तैयार हो रहे हैं नीचे जाने के लिए ठीक है और ये रोड है ये रोड सीधा ऊपर जा रहा है फिर चनासी की तरफ और यहीं से सीधा नीचे मुजफ्फराबाद ये दूसरी साइड के व्यू आप चेक करें चारों तरफ आप देखेंगे तो भाई इतने खूबसूरत व्यूज़ हैं इतने ख़ूबसूरत व्यूज़ हैं कि मेरे पास अल्फाज नहीं है इनको बयान करने के लिए बस यही है कि मैं यही कहूँगा सुबह अल्लाह अल्लाह की जितनी तारीफ़ की जाए बेशक कम है बेशक कम है क्योंकि अल्लाह पाक ने इतनी खूबसूरत जगह बनाई है वादी कश्मीर को कि इंसान की अकल जो है ना काम करना छोड़ जाए लेकिन ये अल्लाह की कुदरत है अभी सामने वाले आप बादल देखें ऐसा लग रहा है जैसे रुई के गाले पड़े हुए हैं और एक और बात मैं आपको बताऊँ हम इतनी हाइट पे हैं कि बादल हमसे नीचे हैं और हम बादलों के ऊपर हैं सामने देखो आप नज़र आ रहा हो ये रहे बादल उधर सामने चेक करें ठीक है भाई तो अब हम नीचे निकलते हैं इनशाला वाद नीलम की तरफ इनशा पहले मुज़फ़्फ़राबाद जाएंगे फिर वहाँ से वादिया नीलम जाएंगे इनशा अलहद लाइफ हमारा सफ़र स्टार्ट हो गया बीज चिरासी से मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ और नीचे की तरफ जा रहे हैं आप देखें वीडियो के अंदर आपको नज़र आ रहा होगा और बहुत ख़तरनाक रास्ता है भाई ड्राइव यहाँ पर जो है बहुत एहतियात से करें जो भी आए लेकिन ड्राइव जो है बहुत एहतियात वाली बात है बहुत एहतियात से करना लाजमी है क्योंकि रास्ता आपको वीडियो के अंदर ज़ाहिर रहा होगा कि कितना खतरनाक रास्ता है और ट्रेनिंग के हवाले से तो बहुत ज़्यादा है

तो आप चेक करें भाई पहाड़ों को जो है बादलों ने चारों तरफ से घेरा हुआ है आप देख रहे हैं। देख रहे होंगे सामने कि सारे बादल हैं और बादलों के पीछे पहाड़ है और वेदर भी ऐसा हो गया सामने मुझे इस वक्त जो है हम मुजफ्फराबाद से निकलने लगे हैं नीलम वैली की तरफ अब हमारा सेकंड पॉइंट जो होगा वो होगा ने चा फिर शनासी में गया पूरा जो है आपको दिखाया अब इन हमारा नेक्स्ट पॉइंट जो है नीलम वैली है इनशाला नीलम नीलम वैली भी कम्प्लीट एक्सक्रॉस करना है इनशाला तो अभी अब मौजूद है मुजफ्फराबाद में और तो मुजफ्फराबाद में थोड़ा ट्रैफिक भी ज़्यादा है शहर के अंदर आप देख सकते हैं अभी हम मौजूद हैं वाटरफॉल पे जो कि नफराबाद है पंचगिला जा, जाते हुए रास्ते में पड़ती है मैं अभी आपको दिखाता हूँ पंचगरा वाटरफॉल आप भी इंजॉय करें हम तो कर ही रहे हैं अल्लाह का शुक्र है तो आप भी इंजॉय करें आप तक कर अभी आना हो चक्कर लगे तो यहाँ पे इस साइड पे लाजमी रुकिएगा लाजमी रुकिएगा बहुत इंजॉय है बहुत मजेदार है ठीक है तो अब ये देखें आप ये सारे हमारे राइडर खड़े हैं भाई ये बैठे में न्यादी भाई अदनान भाई तारिक भाई वगैरह ये सब बैठे हुए माशाल्लाह और ये वाटरफॉल है भाई ठीक है सारी वाटरफॉल चलती हुई आ रही है माशाल्लाह बहुत इन्जॉयमेंट हो रहा है और ये बैठे हैं खड़े हुए हैं कामी है है भाई पानी में बैठे तो, तो भाई बहुत मजेदार माहौल बहुत अच्छा है साफ सुथरा है बिल्कुल फुल इंजॉयमेंट है तो यही है इंजॉय करें और कम रहे ठीक है तो आप यहाँ से हम इंजॉय करेंगे यहाँ पे इंशाल्लाह फिर यहाँ से हम आप जाएंगे की तरफ तो आप लोग भी रहे वीडियो देखें वीडियो अच्छी लगे या नहीं लगे लाइक करें शेयर करें और तो के को सब्सक्राइब लाजमी करें ठीक है भाई तो हम चलते हैं आप वाटरफॉल की तरफ

तो भाई ये है वाटरफॉल और यहाँ पे अभी देखें फ़ोटोग्राफी हो रही है फुल इन्जॉयमेंट हो रहा है माशाल्लाह बहुत मज़ा आ रहा है भाई बहुत इन्जॉयमेंट हो रहा है पानी भी जो है ना अच्छा खासा ठंडा पानी है बहुत ठंडा पानी है लेकिन बहुत इन्जॉय कर रहे हैं भाई यहाँ पे आप देखें हमारे भी लड़के लगे हुए हैं और बस इनशाला अभी थोड़ी देर में हम लोग यहाँ से निकलेंगे रवानगी करेंगे अपना जिला फैली की तरफ इन ठीक है तो बाकी सारे लड़के आप देख सकते हैं झीले हो गए देखें तारिक भाई को देखें कितने घीले हो गए और बाकी कामी भाई को देखें रेहान अभी गीला नहीं हुआ अभी जाएगा तो गीला हो जाएगा मैं मेरे को देखें कितना गीला हो गया कितना गीला हो गया पानी जो है ना पानी बहुत ज़्यादा ठंडा आ रहा है बहुत ज़्यादा यह पानी आ रहा है ये देखें आप और पानी की स्पीड बहुत तेज़ है बहुत तेज़ है लेकिन क्या मज़ेदार है इंजॉयमेंट में फुल फुल तब्दी है फुल मज़ा आ रहा है भाई आप सोचते हैं इंजॉय करें इन बहुत मज़ा आएगा तो अब हम जो है रवानगी डालते हैं इनशाला नीडम मैरी की तरफ अब आगे के जो व्यूज़ आएंगे वो भी मैं आपको लाजमी आपके साथ शेयर करता रहूँगा आप भी देखें इन्जॉयमेंट करें हम तो अलहमदिल्ला कर ही रहे इंजॉयमेंट आप भी इंजॉयमेंट करें बिलो देखते हैं लेकिन भाई जान वीडियो को लाइक तो करें यार वीडियो को लाइक करें लाजमी और शेयर करें और भाई के चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें ठीक है भाई तो अब इन शाला मिल हैं हम अपनी अगली मंजिल की तरफ भाई वाटरफॉल से निकल गए इनशाला अब हमारा जो सफ़र है वो है इनशाला नीलम वैली तरफ तो अब नीलम वैली जाएंगे अभी रास्ते में हम लोग